क्या आप जानते हैं कि आखिर आपको छींक क्यों आती है और इसका प्रोसेस क्या है? अगर नहीं तो कोई बात नहीं, मैं भी आपको बता देता हूँ। दरअसल जब हमारी नाक में कुछ पार्टिकल फंस जाते हैं, आसान भाषा में कहूँ तो धूल के कण, तो हमारी बॉडी इसके लिए हमारे दिमाग को सिग्नल भेजती है कि इसे जल्द से जल्द क्लीन करो। फिर क्या, हमारा दिमाग हमारे फेफड़ों को आदेश देता है कि फटाफट काम में लग जाओ। दिमाग का ऑर्डर आते ही हमारे फेफड़े हवा को स्टोर करते हैं और फिर एक प्रेशर भरी हवा को बाहर फेंकते हैं। इसके बाद वो हवा ही छींक के रूप में हमारी नाक और मुंह से निकलती है, जिसे हम छींक कहते हैं। तो आई बात समझ में, तो फालतू रील देखना छोड़े और अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।